अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ये जो आप देख रहे हैं ये हमदर्द का जोशीना सायरप है और ये ख़ास तौर से सूखी खांसी के लिए बहुत शानदार दवाई है। जिन लोगों को भी सूखी खांसी आती है उनके लिए ये बहुत कारगर है, और जिन लोगों को कफ़ वाली खांसी आती है, बलगम ज़्यादा बनता है, उनके लिए भी ये बहुत शानदार और कामयाब दवाई है। इसके पीने से सीने के सारे बलगम और जरासीम जो होते हैं साफ़ हो जाते हैं, जिसकी वजह से खांसी बार बार आती है। बार बार अगर ठसका लग जाता है खांसी की वजह से, तो इससे बहुत जल्दी उसमें रिलीफ़ होता है। और इसके इस्तेमाल करने से बलगम का बनना कम हो जाता है और सीने में जकड़न या सीने में दर्द जो पैदा हो जाता है सर्दी की वजह से, उसमें भी काफ़ी आराम मिलता है। और अगर सर्दी की वजह से बुखार आ गया हो तो उस बुखार में भी ये दवा बहुत अच्छे से काम करती है। और इस दवा का जो तरीका होता है लेने का, बच्चों के लिए सुबह शाम एक एक चम्मच दिन में 3 बार, और बड़ों के लिए दिन में और सुबह और रात में 2-2 चम्मच देने का है। और इसके फ़ायदे तो काफ़ी सारे हैं, इसमें लिखे भी हुए हैं, अगर आप पढ़ सकते हैं तो पढ़ें इसमें। और ये 100% हर्बल दवाई है। इसका कोई भी किस्म का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। और ये 100 ml से लेकर 200 ml तक के साइज़ में आता है। 100 ml का प्राइस आप देख रहे हैं 70 रुपये है। और ये किसी भी यूनानी मेडिसिन शॉप में या किसी भी बड़े मेडिकल शॉप में आपको आराम से मिल सकता है। और इसका नाम आप देख रहे हैं हमदर्द जोशीना सायरप। ये हमदर्द कंपनी का प्रोडक्ट है। हमदर्द कंपनी काफ़ी फेमस कंपनी है हिंदुस्तान की, आप देख सकते हैं हमदर्द कंपनी का ये प्रोडक्ट है। और इसका इस्तेमाल करने से किसी भी किस्म का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, और बहुत अच्छी दवाई है, बहुत कारगर दवाई है। काफ़ी पुरानी दवाइयों में इसका शुमार किया जाता है, इसलिए आप आराम से इसका इस्तेमाल कर सकते हैं बेफिक्री के साथ।